The Black Aeroplane. We have done our first part, his first flight. In this chapter, we will be see Black Aeroplane. For important about name of aeroplane Dakota DS-088 and his journey is France to England. So let's continue. The moon was coming up in the east behind me and stars were shining in the clear sky. As a clear sky, I was happy to be alone high up above the countryside. I was flying my old Dakota airplane over France back to England. Narrator. He was told his journey. That day was the completely very clean day because when he was looked to the sky side, sky was the completely clear, moon was looking clearly, and there have nothing cloudy in that sky. It is completely clear. जैसे वो देखता है कि मून क्या था, पूरी तरीके से क्लियर था और स्टार्स बहुत शाइनिंग कर रहे थे, स्काई क्लियर था, वो बहुत ज़्यादा हैप्पी था क्योंकि वो अपने कंट्री वापस जा रहा था। एटलीस्ट वो उस अकेले उस हाई अप्स पे फ्लाई करेगा, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश था। उसका जो प्लेन एरोप्लेन था डकोटा से वो फ्रांस से इंग्लैंड वापस जा रहा है अपनी कंट्री, इसलिए वो क्या था, बहुत ज़्यादा हैप्पी था। एटलीस्ट वो बार बार क्या करता रहता है, बिकॉज ही वॉन्ट टू स्पेंड हिज हॉलीडे विथ हिज फैमिली, वो अपनी फैमिली के साथ हॉलीडे स्पेंड करना चाहता था। He looked at his watch, so that was the 1:30 in the morning. जैसे वो देखता है वॉच में तो मॉर्निंग के टाइम 1:30 हुआ रहता है। I should call Paris control soon. बहुत जल्दी वो पेरिस कंट्रोल्स को कॉल करता है। तो वो पता है, I thought as the looked down past the nose of the aeroplane, कि उनकी आवाज़ से जैसे वो अपने सिटी से फ्रंट से क्रॉस करता है तो पता है कि जो डकोटा DS था 088, वो रेडियोस में कहता है कि पेरिस कंट्रोल डकोटा DS-088 हियर, कैन यू हियर मी। इस तरीके से वो रेडियो में क्या करने लगता है, अपना अनाउंसमेंट करने लगता है क्योंकि वो कहाँ जा रहा था। नाउ आई एम माई वे टू इंग्लैंड ओवर, क्योंकि वो बताता है कि अभी वो फ्रांस से इंग्लैंड की ओर जा रहा है। तब क्या होता है, जो रेडियो से वॉइस आने लगती है, द वॉइस फ्रॉम द रेडियो आंसर्ड मी इमीडिएटली, ही सेज दैट DS-088 आई कैन हियर यू, यू ought to turn 12 degrees west now, DS-088 over. That was the answered by radio side. अब रेडियो साइड का आंसर ये आता है कि बहुत तुरंत ही उसका रिप्लाई आता है रेडियो का कि जो DS-088 एरोप्लेन है मैं आपको सुन सकता हूँ, आपको क्या होगा, 12 डिग्रीज आपको वेस्ट की ओर जाना होगा। इस तरीके से वो उसको टर्न करने के लिए कहता है। Finally, as the Dakota, I checked the map, the compass, switched over my second and the last few tag have it's completely comes to is over. Everything have, but he want to know and he want to go his country. अब वो देखता है मैप्स में, अपने स्विच में देखता है, फाइनली वो पाता है कि उनका जो क्या देखने लगता है, जैसे वो मैप्स में देखता है फिर स्विच में देखता है, उसके बाद देखता है कि कुछ समय बाद उनका जो फ्यूल टैंक्स है वो भी कम है, उसमें भी ओवर होने वाला है, लेकिन वो उसमें डिसाइड कर ले रहता है कि उसको अपना कंट्री वापस जाना ही है। फाइनली as he went reached to the 12 degrees for England, I will be time for a breakfast. Now he was decided he will be reached in breakfast time, क्योंकि वो अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था, इसलिए वो सोचता है कि वो ब्रेकफास्ट तक अपना कंट्री इंग्लैंड पहुंच जाएगा। I thought good big English breakfast because he want to eat his country's breakfast. अब वो अपनी कंट्री का ब्रेकफास्ट एज इंग्लिश ब्रेकफास्ट करना चाहता था, इसलिए वो प्रॉपरली वहाँ पे जाना ही रखा। एवरीथिंग वॉज गोइंग वेल, इट वॉज एन इजी flight. When he was expectations about his flight,
everything will be well. So it is a very easy flight. अगर सब कुछ अच्छा रहा तो उसके लिए बहुत आसान हो जाएगा. Paris was about 150 kilometers behind. Now he have already crossed to the Paris, and here now in these times he was reached forward in 150 kilometers, and 150 kilometers behind was Paris. अब पेरिस से वो 150 kilometers आगे निकल गया था. Suddenly he was felt that was observed completely clouds in front of him. Storm clouds, they were huge, they looked like a black mountains. जैसे देखता है कि वहाँ पे देखता है कि अचानक से क्या होता है, black mountains, just like as because that was not a black mountains, that was a cloud. वो देखता है कि एक बहुत बड़ा सा बादल बन जाता है, जैसे कि वो एक माउंटेन जैसा हो, storms आने लगते हैं. Suddenly he was thinking about that he will be back to the Paris, but he never want to back, he want to go and he want to reach his country. बार वो सोचता है कि एक बार सोचता है कि वो वापस पेरिस चला जाए, लेकिन क्योंकि उसके पास lots of problems faced to him because of fuel was not sufficient for reach his country. अब उसके लिए पर्याप्त फ्यूल भी नहीं था, बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करता है, फिर भी वो सोचता है कि नहीं, उसको मुझे अपने कंट्री ही जाना है. I ought to be back to Paris, I thought, but I wanted to go get home. अब वो फिर सोचता है, लेकिन नहीं, मुझे वापस जाना है. I wanted that breakfast, मुझे वो ब्रेकफास्ट चाहिए. इस तरीके से क्या कहता है, I will take the risk. अब फाइनली वो रिस्क लेने के लिए तैयार हो गया. I thought and flew and old Dakota straight into the storm. That's because he was decided. Suppose this is your skies and black clouds, so he was decided he will take a straight in this cloud. अब वो इस रिस्क को लेने के लिए तैयार हो जाता है कि अब सपोज मान लो कि क्लाउड है, तो वो सेंटर से इस स्ट्रेट क्लाउड से वो क्या करने लगता है, इंटर्स कर लेता है, क्योंकि उसको वो डिसाइड कर लिया था कि फाइनली उसको इंग्लैंड जाना ही है. When he knows very well inside the clouds everything was suddenly black. It is impossible to end everything outside the aeroplane because he can't see anything in that cloudy. When jumped the twisted in the air, I looked over the compass. I couldn't believe my eyes. The compass were turning round and round. अब वो कंपास भी चेक करता है, तो कंपास भी क्या होता है, इस डैमेज खराब हो जाता है, बार बार वो राउंडिंग्स करने लगता है. दैट इट मीन्स ही डिडंट वर्क, वो काम नहीं कर रहा था. ही एज द इंस्ट्रूमेंट टू वर्क सडनली डेट टू आई ट्राइड द रेडियो. अब क्या होता है, जितने उनके पास इंस्ट्रूमेंट थे वो काम करने बंद कर देते हैं, तो वो तुरंत कोशिश करता है कि वो रेडियो में फिर से कोशिश करे. पेरिस कंट्रोल, कैन यू हियर मी, इस तरीके से वो फिर पेरिस कंट्रोल को क्या करने लगता है, कॉल करने लगता है. बट नो रेडियो, नो कंपास, ऑलरेडी रेडियो वॉज डेड टू एवरीथिंग हैव इज नॉट फेयर विथ हिज लाइफ. अब उनके साथ कोई भी चीज़ उसके अगेंस्ट, सब कोई भी उसके साथ उसके फेयर्स में नहीं थी. I lost in the storms, क्योंकि अब वो स्टॉर्म्स में पूरी तरीके से खो गया था. Then in the black clouds quite near me, अब उसके पास जो black clouds था वो बहुत पास में आ जाता है. I saw another aeroplane. Suddenly he was observed in outside on that black. First time he didn't see anything, but suddenly he was observed second cloud as the second aeroplane. He find that he was the feeling that in these storms, because his the wings they have no lights, and he was the feeling that he told to him, follow me, follow me. He was saying follow me. अब वो अचानक से ऑब्जर्व करता है, क्योंकि उस ब्लैक क्लाउड्स में कैसे कोई और भी ब्लैक एरोप्लेन उसको दिखाई देता है, तो वो ऑब्जर्व करता है कि उसके जो विंग्स थे उसमें ना तो लाइट्स थे ना कुछ नहीं, लेकिन अचानक से उसका जो पायलट होता है वो उसको कहने लगता है कि फॉलो मी करके. ही नोज दैट आई एम लॉस्ट. आई थॉट ही इज ट्राइंग टू हेल्प मी. वो जानता था कि वो अब इस
वेज और इस जो ब्लैक क्लाउड्स में वो खो चुका है। फाइनली वो अब कोशिश करता है, दिस एरोप्लेन इज द ब्लैक एरोप्लेन कम एंड ही वांट टू ट्राई टू हेल्प मी। वो जानता है कि वो उसकी क्या करने के लिए आया है, मदद करने के लिए आया है। I am very happy. Someone has come to my side and they want to try to help me. उस समय बहुत खुश था, लेकिन टर्न हिज एरोप्लेन स्लोली टू द नॉर्थ, और वो धीरे से क्या करता है, जो अपना एरोप्लेन था उसको नॉर्थ की ओर टर्न कर देता है। स्टेन एरोप्लेन लाइक एज द ओबीडिएंट चाइल्ड। अब एक ऐसा एरोप्लेन जैसे कि एक बच्चा क्या करता है, बच्चे के पीछे कोई पर्सन अपनी मदर्स के पीछे चलता है, वैसे वो एरोप्लेन एक बच्चे जैसा उसके पीछे पीछे जाने लगता है। आफ्टर हाफ एन आवर द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन वाज स्टिल देयर इन फ्रंट ऑफ इन द क्लाउड्स। नाउ ही वाज द कम टू द एज द आउट ऑफ डेंजर। उस क्लाउड्स को, जो ब्लैक क्लाउड्स थे, उसके पार वो आ जाता है। देयर वर ओनली इनफ फ्यूल इन द ओल्ड दैट द पोर्शन लास्ट दैट टू द फ्लाई फॉर 5 or 10 minutes. When he was observed about the fuel tank, so he was known that they will be flying only 5 or 10 minutes more, because he was the very frigid situation for his mind. अब बहुत ज़्यादा डर जाता है जैसे वो देखता है कि उसका फ्यूल टैंक लास्ट आ गया है, ओनली 5 or 10 minutes ही वो फ्लाई कर सकता है। Now but it then started to go down and I followed her through the storm. जैसे वो क्या करता है, लेकिन फिर भी वो उसको फॉलो करता ही रहता है। Suddenly I came out of the clouds and I saw the long straight lines in the lights of in front of me. उसके बाद वो बाहर आने के बाद वो देखता है कि क्या दिखता है, जैसे वो उस बादल से बाहर आता है तो वो देखता है कि एक स्ट्रेट लाइन्स जो रडार्स था वो देखता है कि उसके सामने में ही था। आई वॉज रनवे इन एयरपोर्ट। अब उसके बाद वो रनवे पे पहुंच जाता है, जहाँ से वो क्या करता है, आई टर्न टू लुक फॉर माई फ्रेंड इन द ब्लैक एरोप्लेन बट इन द स्काई वॉज एम्प्टी। जैसे वो उसको वापस देखता है ब्लैक एरोप्लेन को, तो जो स्काई था वो कम्प्लीटली एम्प्टी, खाली था, कोई नहीं थे। देयर वॉज नथिंग देयर, वहाँ पे कोई था ही नहीं। द ब्लैक एरोप्लेन वॉज गॉन, वो जा चुका था। आई कुडंट सी इट एनीवेयर, उसके बाद वो उसको कहीं भी देख नहीं पाया। सो ही वॉज आई लैंडेड वॉज नॉट सॉरी टू वॉक अवे फ्रॉम द ओल्ड डकोटा नियर द कंट्रोल टावर। आई वेंट टू द आस्क द वुमन इन द कंट्रोल सेंटर व्हेन आई वांट टू हु दैट पर्सन्स pilot was. I wanted to say thank you because he didn't see another tanker, because he was decided he will be told to thank you because of he want to save his life and his safety. So that's because he was decided he will be talk with the control room. अब वो जाता है कंट्रोल रूम्स के पास और वो क्या बोलता है, वो पूछने लगता है कि वहाँ पे कौन सा पायलट था। वो उसको थैंक यू कहने लगता है, थैंक यू कहना चाहता है क्योंकि उसने उसकी लाइफ को शेप किया है, बचाया है। सो सी लुक्ड एट वेरी स्ट्रेंज। अब तभी जब वो कहाँ जाता है, कंट्रोल रूम में जाता है, तो वो लेडी वहाँ पे थी, वो उसको बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग देखने लगती है। एंड देन लाफ्ट, और वो हंसती है। उसके बाद कहती है अनदर एरोप्लेन अब देयर इन द स्टॉर्म, इस तूफान में कोई दूसरा एरोप्लेन? नो अदर एरोप्लेन वर फ्लाइंग टुनाइट, योर वाज द ओनली वन आई कुड सी ऑन द रडार। वो कहने लगती कि यहाँ पे और दूसरा कोई एरोप्लेन तो था ही नहीं, वो तो सिर्फ आपका ही था जो मैंने अपनी आंखों से इस रडार में देखा है। सो हु हेल्प्ड मी? इट अराइव्ड हियर सेफली विदाउट अ कंपास और अ रेडियो। सो आफ्टर दैट लेटर आस्क्ड विद द लेडी, हु इज दैट? दोस पर्सन सेड टू मी विदाउट अ रेडियो, विदाउट अ कंपास। तो वो कौन था? तो वो कौन था जिसने मेरी मदद की, जो बिना कंपास के, जो बिना क्या था, रेडियो के मेरी मदद की है। एंड विदाउट मोर फ्यूल इन माई टैंक्स, ना तो इसके टैंक्स में चाहे कोई फ्यूल्स भी एक्स्ट्रा नहीं थे। हु वॉज द पायलट ऑन द ईस्टर्न ब्लैक एरोप्लेन फ्लाइंग इन द स्टॉर्म विदाउट लाइट्स? कि वो पर्सन कौन था, वो पायलट कौन था जो इस ब्लैक क्लाउड्स में भी विदाउट लाइट के क्या करता है, फ्लाई करता रहता है। सो इट वॉज जस्ट एज द मिस्ट्री फॉर हिम, बिकॉज दैट वॉज द only as the mystery
ऑफ इस लाइफ, वो उसके लिए एक रहस्य हो जाता है कि उस क्या था उसकी लाइफ में वो मिस्टिक जो चमत्कार कैसे हुआ, कि कैसे किसी ने उसकी हेल्प की। सो डियर स्टूडेंट, आवर सेकेंड पार्ट द ब्लैक एरोप्लेन